तरह से देखते हमने इसमें बना लिया बेटा। ये बेटे हैं, 2 बेटे हैं। ऐसा लग रहा है ना बॉडी बिल्डर। ये देख ये देख ये देख ये देख। ओए जिम्मी आगा जवान। ये देख भैया ये पूरी की पूरी। ब्राउन कलर और वाइट गर्दन। ये तो हमारे को टीवी में किसी ने नहीं दिखाया होंगे यार। हालांकि ये कबूतर की तरह दिख रहे हैं।